अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हियर इज़ हाफिज़ मोहम्मद फ़रीद इस वक्त चाइना से। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले व्लॉग में अर्ज़ किया था कि टिकट्स नहीं मिल रही थी, ट्रेन की ऑनलाइन टिकट्स अवेलेबल नहीं थी। यही लग रहा था कि क्रिसमस की वजह से टिकट्स नहीं मिल रही, ठीक है ना, ब्लॉक हैं, जो कि मसला था। लेकिन कल अचानक से टिकट्स ऑन हो चुकी हैं, अवेलेबल हैं इंटरनेट पे, ठीक है। तो ऑनलाइन तो मैंने बाय कर लिया है, लेकिन अभी ट्रेन स्टेशन जा रहा हूँ वहाँ से पिक करने के लिए, क्योंकि हमारा जो फॉरेनर्स का यहाँ मसला होता है वो ये होता है कि हम ऑनलाइन तो टिकट्स ख़रीद कर लेते हैं, लेकिन हमें ट्रेन स्टेशन पे जाके वहाँ से उसकी हार्ड कॉपी लेनी पड़ती है। जबकि जो चाइनीज़ सिटीज़न हैं उनके लिए ये प्रॉब्लम नहीं है, उनको ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि हमारा आईडी कार्ड नहीं बना हुआ, हमारा सब कुछ पासपोर्ट पे चलता है, इसलिए वो हमारा पासपोर्ट चेक करते हैं और उसकी वेरिफिकेशन के बाद हमें टिकट मिलता है। तो दोस्तों एक बार फिर से ट्रेन स्टेशन की तरफ रवाना हूँ और हार्ड कॉपी लेके फिर आपसे रब्ता करता हूँ। 1点10分。刚是吧？对，什么付款？我不想看。ओके दोस्तों, मैं इस वक्त ट्रेन स्टेशन पहुंच चुका हूं और टिकट भी मैंने यहां से पिक कर लिया। बस कुछ देर में निकलता हूं यहां से, क्योंकि 25 की टिकट है। टिकट मैंने 25 की करवाई है, क्योंकि 25 को ही फ़्लाइट है चंदू से। तो यहाँ मियायांग से चंदू तक की जो ट्रेन टिकट वो मैंने ले ली है, और बस अभी चलते हैं। तकरीबन 94 युआन की पड़ी, क्योंकि फ़र्स्ट क्लास इस बार फ़र्स्ट क्लास ट्रेन टिकट, जो फ़र्स्ट क्लास जिसे बिज़नेस क्लास भी कहते हैं, उस क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ कि यहाँ पे फ़ास्ट ट्रेन में फ़र्स्ट क्लास का स्टैंडर्ड क्या है, ठीक है, कौन सी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती है। मैं जब निकलूँगा यहाँ से तो ड्यूरिंग ट्रैवलिंग वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा भी कौन कौन सी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं।